जा रहे कुत्ते। अरे कब शर्म आएगी तुझे? अरे मम्मी क्या हो गया, इतना गुस्सा? जीन्स पहन के जा रही है घर के बाहर। मम्मी आप भी कहाँ पुरानी बातों में लगी हो, आजकल तो सब पहनते हैं। हाँ तो पहने ना, पर मेरी क्यों पहन के जा रही, खुद की पहने। अरे क्या लड़का चाह रहा है यार। अरे यार बहुत सही लग रहा है, तो मेरा है, पक्का मेरा है ये। अरे देख क्या बॉडी है यार, गजब। तो बांद्रा में एक सुसाइड सीन को फिल्माते वक्त कल्पना की सच में, अबे यार घर में घुसा, ये लगा ना कॉलम माइक है। वो लड़की प्रॉब्लम में, उसकी मदद करने के बजाय हंस रहे हो। अरे सर मैं उस लड़की को जानता हूँ। तो मदद करो ना फिर। सर उसका व्हाट्सएप स्टेटस है, आई कैन हैंडल माय प्रॉब्लम। अभी यार बहुत ठंड हो रही है। हाँ यार बहुत ठंड हो रही है। हाँ यार बहुत ज्यादा ठंड हो रही है। भाई वैसे सबसे ज्यादा बर्फ पड़ती कहाँ है? भाई पता नहीं, तू बता। भाई शराब के गिलास में। माना कि नहाने में 10 मिनट लगती है, लेकिन हिम्मत जुटाने में पूरा दिन लग जाता है। कोल्ड ड्रिंक है इसमें, क्या एक्टिंग दिखा रही है यहाँ। कहाँ भाग रही है? लोंडिया लेके ही जाएगा। मैं ना लेके जाने का हूँ, बुलेट को क्या साइकिल दे रहा हूँ सालो। तुझे चलानी आवे तुझसे? चलानी तो आवे, लेकिन स्टार्ट करनी ना। कुत्ते पकड़ने की गाड़ी आ रही है। अरे एक मिनट रुको, तुम लोग कुत्ते हो क्या? बंद कर। मैं आया हूँ यहाँ शांति के लिए, तुम लोग इसी में हल्ला कर रहे हो। भाग। शांति मेरी बहन है। अबे ये मेरी बहन को छेड़ रहा था। अरे भाई मेरा मतलब वो नहीं था। ओ तेरे गोल गप्पे पहने करौने बंदनी, तू दिखा बोले जट नू। आओ नरमी ना पेश जेड़ा आई सोणीए तेरा रे। हेलो। हाँ यही बस बैठा। अब बात करनी है? ये लो आपकी मम्मी। हेलो मम्मी। चोर। बेकरार तुझको ही चाहा, दिल है ये करता हाँ बेतहाशा, तुझसे ही प्यार, हसरतें बार यार की कर। अरे चाहत, तू दुबई से कब आया? बस भाई आज ही आया यार। तो एक बात बता। हाँ? तेरी वाइफ रात को कबूतरों को दाना डालती क्या? नहीं भाई, क्यों? रात को बहुत आवाज आती है आ की।